एक छोटा सा कबूतर था। नाम था चिकू। चिकू रोज देखता कि लोग पेड़ काट रहे हैं और धरती सूखती जा रही है। उसे बहुत दुख हुआ। एक दिन उसने बीज इकट्ठे किए और हर जगह उड़ उड़कर बीज बोने लगा। धीरे धीरे वहां पौधे उगने लगे, पक्षी लौटे, हरियाली छा गई। लोग हैरान थे कि यह सब कैसे हुआ। जब उन्होंने देखा कि एक छोटा कबूतर पेड़ लगा रहा है, तो सबको प्रेरणा मिली। अब हर कोई उसके साथ मिलकर पेड़ लगाता है। चिकू सबका हीरो बन गया, एक नन्हा पक्षी जिसने हरियाली लौटाई।